सो गए चंद व्यक्ति एक तो कोई सरदार है जंगपुरा का उसको पता ही नहीं क्योंकि तो रात को वो चार बजे के बाद तो पता नहीं क्या करता है पहले कांग्रेस में होता था और अब वो बीजेपी में चला गया है जो हारा था चुनाव और उसको भी बड़ा बना दिया बीजेपी के लोगों ने राहुल गांधी के पीछे पीछे उनकी प्रशंसा और चर्चा करते थे और जिंदाबाद के नारे लगाते थे और कहते थे हमारी जान भी आपके लिए हाजिर है जिनको राहुल गांधी ने बनाया कम से कम वो तो ना टिप्पणा टिप्पणी करे और बिना वे बजा ना तो सिखों को कोई भड़काने का काम किया है ना राहुल गांधी सिखों को कभी भड़काता है अब बीजेपी वालों को राहुल गांधी से डर लगता है ये बात है ये बात सही है उनको लगता है अब अब बताते हैं ये जाकर इनके जो नए नए लोग गए हैं एक वो जंगपुरा वाला जो चार बजे के बाद टल्ली हो जाता है वो बताएगा इतिहास तो राहुल गांधी की आंख की तरफ भी जरा उठा के देखना हमने कोई चूड़ियां नहीं पहन रखी तेरे जैसे लोग जो रात को टी हो जाते हैं वो राहुल गांधी की बात करेंगे कि यार कोई ऐसी बात नहीं है मैं पंजाब चिरे ना पंजाब के अंदर तो इस तरह की कोई गल नहीं है जान बुझ के प्रदर्शन बीजेपी हेडक्वार्टर से आ गया फोन की जाओ भाई प्रदर्शन करो की क्या राहुल गांधी ने सिखा के खिलाफ राहुल गांधी ने इस देश के लोगों को प्यार करता है चाहे वो मुसलमान हो चाहे वो दलित हो चाहे वो ओबीसी हो चाहे वो पछड़ा एस हो चाहे वो सरदार हो चाहे वो हिंदू हो राहुल गांधी ने कहा था संसद में कि हिंदू आप जैसा नहीं हो सकता है कहने का मतलब ये था कि जिस प्रकार से आप डराते हो हिंदू किसी को डराता नहीं है आप डराते हो आ, जो राहुल गांधी जी ने अमेरिका दे एक सरदार ने पूछा की तुडा तो नाम की है तो उन्होंने कहा मेरा नाम फलास सिंह है ये कड़ा जो पहना हुआ है ये पगड़ी है कल को हो सकता है ये भी किसी से पूछ के पहननी पड़ेगी कि जो देश दे हिंदुस्तान दे हालात ने वो इस तरह दे हालात ने कि हर व्यक्ति डर लग रहे है। और जिस प्रकार दी राजनीति इस देश दे अंदर हो रही है आपस में बांटने का काम जो चल रहा है हिंदुओं को सिखों से सिखों को दलितों से दलितों को किसी और से मुसलमानों से ਇਹ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਰਸੀ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਨੇ ਸਤਾ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਵੰਡਣ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਸੋ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਨੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਗਿਆ ਕਿ ਆਪ ਦੇ ਹਿੱਤਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਪੋਲਰਾਈਜੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੰਡਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪਿਛਲੇ ਜਿਹੜੇ ਚੁਲਾਹ ਹੋਏ ਉਹਦੇ ਚ ਧਰਮ ਦੀ ਆੜ ਦੇ ਥੱਲੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁਝ ਹੋਇਆ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਭਲੀ ਭੰਤੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਬਹੁਤ ਭਾਰੀ ਪਿਆਰ ਹੈ ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ ਉਹ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹੜਾ ਆਪਦੇ ਇੰਨੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਭਰੇ ਰਜੇਮਿਆਂ ਚੋਂ ਤਿੰਨ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਸੇਵਾ ਕਰਕੇ ਚਾਹੇ ਫਤਿਹਗੜ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਚਾਹੇ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਹੋਵੇ ਸੱਚਖੰਡ ਸਾਹਿਬ ਉਥੇ ਨਕਮਸਤਕ ਹੋ ਕੇ ਪੱਗ ਬੰਨ ਕੇ ਸੋ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ